इस बार चिड़िया भागी नहीं। इसके बजाय उसने साहसपूर्वक बाघ का सामना किया और गाना शुरू कर दिया। चिड़िया के साहस से बाघ चकित रह गया और साहसपूर्वक गीत को सुना। जब गीत समाप्त हो गया तो बाघ धीरे धीरे चला गया और चिड़िया को कोई नुकसान नहीं हुआ। चिड़िया और बाघ दोस्त बन गए थे और तब से चिड़िया को बाघ से डर नहीं लगता था। चिड़िया जंगल के चारों ओर उड़ने और शांति से रहने के लिए स्वतंत्र थी, यह जानते हुए कि बाघ उसे फिर कभी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। गौरैया और बाघ जंगल में शांति से रहते थे और वे अच्छे दोस्त भी बन गए। हर दिन वे अक्सर मिलते थे और एक साथ समय बिताते थे और चिड़िया हमेशा बाघ को अपना गीत सुनाती थी। चिड़िया और बाघ हमेशा एक दूसरे को याद दिलाते थे कि दोस्ती डर से ज्यादा ताकतवर होती है और यही साहस खुशी की कुंजी है।